फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। आपने बुलेट की दमदार आवाज़ तो सुनी होगी। हम आज इसी बुलेट की आवाज़ को कस्टमाइज़ करने वाले हैं 5 लाउड हॉर्न के साथ। जी हाँ, हम 5 लाउड हॉर्न को लगाने वाले हैं इस बुलेट के साथ। दोस्तों देखिए, हमने बुलेट के पीछे ये बहुत सारी पोंगियाँ बांधी है। उसके बाद हम टेस्ट करेंगे इसकी आवाज़ कैसे आती है। चलाएंगे ये अब ये पूरी तरह से पूरा सिस्टम हमने तैयार कर लिया है। देखिए आप ये किस तरह से इसका जुगाड़ किया है और एक नए तरीके का हॉर्न हमने तैयार किया है। अब हम जा रहे हैं पब्लिक में इसका टेस्ट करने। लोग इसको देखेंगे कैसा रिएक्ट करेंगे इसके ऊपर। तो हम जा रहे हैं अब पब्लिक रिएक्शन लेने। तो करते हैं हमारा वीडियो स्टार्ट। चलिए।
तो फ्रेंड्स, हमने जो एक्सपेरिमेंट किया था तो हम उसे पब्लिक के बीच में ले गए और पब्लिक का रिएक्शन किस प्रकार से रहा आपने वीडियो को देखा ही होगा। और दोस्तों, ये हमारे भाई का चैनल है, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, हमारे भाई को सपोर्ट करो यार, क्योंकि काफी मेहनत कर रहा है बंदा है, तो इसका मेहनत का फल तो थोड़ा बहुत तो मिलना ही चाहिए इसको। हमारे लाइक कर दो अभी के अभी और हाल कमेंट कर दो, कमेंट भी कर दो, और मिलते हैं ऐसे ही किसी खतरनाक वीडियो एक्सपेरिमेंट के साथ में। बाय।